दूसरा एक्सपेरिमेंट आपको हमारे साहब ने काम करवाया जिसके अंदर रीसर्कुलेशन नहीं की है। दो मेथड हैं इसके अंदर। आपके पास एक एक्सपेरिमेंट होगा जिसमें हम सर्कुलेट कर सकते हैं, रीसर्कुलेट कर सकते हैं एयर, और एक में फ्रेश एयर का इंटेक है। फ्रेश एयर का इंटेक हमारे पास ऊपर टॉप चैम्बर है, इसके अंदर आपके पास एयर की सारी मूवमेंट है। एयर किस तरह से फ्लो करती है ये पिछली दफ़ा डिस्क्रिप्शन में, आज मैं दोबारा इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये इसका इनलेट वेंट है जिसके थ्रू एयर अंदर है। पहली स्कीम हम स्टडी कर रहे हैं जिसके अंदर आपके पास रीसर्कुलेशन नहीं होगी, बल्कि फ्रेश एयर का इंटेक होगा। फ्रेश एयर इनलेट होगी और इस फैन के थ्रू, जो इंड्यूस्ड फैन है, इसके थ्रू आपके पास एयर मूव करना शुरू होगी। ये पहला हीटर है। ये हीटर इस चीज़ की इंश्योरिटी के लिए लगाया गया है कि आपके पास थर्मल डिफरेंस हो। इस चीज़ का थर्मल डिफरेंस हो, एयर आप हीटअप करेंगे ताकि आपके पास वाज़ह तौर पर डेल्टा टी है कैलकुलेशन। ये हीटर है और हीटर के थ्रू हमने क्या किया, इसको हीटअप किया। हीटअप करने के बाद ये एयर की प्रोफाइल बनती है और पहला आपके पास टेम्परेचर सेंसर आता है TI8 के नाम से। TI8 आपके पास एयर की इनलेट टेम्परेचर को बताएगा कि हमारे पास क्या है। जाता है किस तरह से, वो स्काडा सिस्टम के थ्रू आता है। वो क्या है, उसको बात ये वेपरेटर की बात है आपके पास। तो ये वेपरेटर फेंड है। अगर आप यहाँ से देखेंगे तो आपको फेंस नज़र आएंगे। फेन आपके पास यूज होते हैं सरफेस एरिया को बढ़ाने। ये वेपरेटर की बात है। वेपरेटर के अंदर आपके पास अंदर रेफ्रिजरेंट चल रहा होगा और बाहर से एयर पास होगा, यानी क्रॉस फ्लो हीट एक्सचेंजर वाला फिनोमेना। क्रॉस फ्लो होगा, जब क्रॉस जो है वो आपके पास होगा। फिर आपके पास यहाँ से पास ऑन होने के बाद यहाँ पे आती है पहला ह्यूमिडिटी एंड टेम्परेचर सेंसर लगा हुआ। ये जो आपको वाइट कलर का पीछे नज़र आ रहा है, इसमें ह्यूमिडिटी और एयर का टेम्परेचर भी है। उसके बाद जब भी हम कंफर्टेबल इन्वायरमेंट की बात करते हैं तो दो चीज़ें कंट्रोल करते हैं। एक टेम्परेचर को कंट्रोल करते हैं और दूसरा ह्यूमिडिटी को कंट्रोल करते हैं। अभी हमने टेम्परेचर का मेंटेन किया। अगर आप लेस ह्यूमिड इन्वायरमेंट की बात करेंगे तो तब भी आपके पास यानी 30% से कम रिलेटिव ह्यूमिडिटी होगी तो तब भी आपके पास ड्राई एयर आएगी। और अगर आपके पास 70% से ज़्यादा ह्यूमिडिटी होगी तो तब आपके पास ह्यूमिड इन्वायरमेंट होगी। तो इन दोनों को ख़त्म करने के लिए, कंफर्टेबल जोन में रहने के लिए आपके पास ह्यूमिडिफिकेशन का फिनोमेना है। ह्यूमिडिफिकेशन आप किस तरह से करते हैं, ये हीटर है। इस हीटर के अंदर आप वाटर को वेपोरेट करते हैं। वाटर फील्ड टैंक है ये। जैसे ही हम हीटर को ऑन करेंगे तो इसके ऊपर आपके पास अगेन फैन लगा होगा। ये फैन क्या करेगा, जो वेपर्स इसके बनेंगे उसके थ्रू आपके पास इस एयर के अंदर ह्यूमिड इन्वायरमेंट क्रिएट करेगा। तो आपके पास इनलेट के ऊपर ह्यूमिडिटी जो है वो HI2 के थ्रू, यानी ह्यूमिडिटी सेंसर, ह्यूमिडिटी इंडिकेटर 2 के थ्रू पता चलता है। और इस ह्यूमिड इन्वायरमेंट क्रिएट करने के बाद आपके पास जो ह्यूमिडिटी आती है वो HI3 के थ्रू होती है। और टेम्परेचर अगेन आप ह्यूमिडिफिकेशन से पहले और ह्यूमिडिफिकेशन के बाद टेम्परेचर को जो है वो स्टडी करते हैं और टेम्परेचर उनकी दो सेंसर्स को आपके पास आता है। इसके बाद हमारे पास अगेन हीटर है। हीटर इसलिए लगाया जाता है क्योंकि हम ये क्लोज यूनिट ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो यहाँ आपके पास टेम्परेचर ऑलमोस्ट सेम है इंडिविजुअल पॉइंट के ऊपर। इस चीज़ की इंश्योरिटी के लिए ये हीटर्स दोनों यूज़ करते हैं, थर्मल ग्रेडियंट। ये अगेन आपके पास इंड्यूस्ड फैन है। इंड्यूस्ड फैन आपके पास एयर को यहाँ से मूव करवाएगा, दोबारा यहाँ तक ले जाएगा। अगर फ्रेश एयर का इंटेक आ रहा होगा तो फ्रेश एयर और जो ठंडी एयर है, ये ठंडी एयर क्या करेगी, यहाँ से एग्जॉस्ट करेगी। ये पोर्ट आपके पास बाहर आपको ठंडी एयर दे रहा होगा। ये पिछले एक्सपेरिमेंट में आपने अगर सेंसेशन ली भी होगी तो आपको वाज़ह तौर पर ह्यूमिड और कूल्ड एयर पता चला। अगर हमारे पास रीसर्कुलेशन जो आज हम परफॉर्म करें तो रीसर्कुलेशन में क्या होगा, सारा कुछ सेम है, लेकिन जिस पोजीशन के ऊपर अभी आपका लीवर है इस पोजीशन के ऊपर लीवर होगा। ये लीवर क्या काम करेगा, जो आपके पास ठंडी एयर आ रही है जिसका टेम्परेचर आप टेम्परेचर इंडिकेटर और ह्यूमिडिफिकेशन या ह्यूमिडिटी इंडिकेटर 4 और टेम्परेचर इंडिकेटर 11 से काउंट आउट करके दोबारा इसको रीसर्कुलेट करें और ये रीसर्कुलेशन होती रहेगी चैम्बर में, बाहर नहीं जाएगी। आपके पास जो ठंडी एयर है, इनलेट एयर आपके पास इसमें नहीं है। ये दोनों पोर्ट हमने बंद कर दिए। तो ये रीसर्कुलेशन। अब ये ऑपरेट कैसे करता है, इसका बेस यूनिट सेम है। बेस यूनिट के जो कंपोनेंट्स हैं
के अंदर आपके पास अगेन कंप्रेसर है जो कंप्रेस करेगा किसको, वेपर्स। कंप्रेशन से आपके पास प्रेशर बढ़ेगा और टेम्परेचर बढ़ेगा। जो टेम्परेचर रेफ्रिजरेंट का बढ़ जाता है, इसके टेम्परेचर TI सेंसर आपके इनलेट के ऊपर लगा हुआ है कंप्रेसर। इस तरह से TI सेंसर यानी टेम्परेचर इंडिकेटर आउटलेट के ऊपर लगा हुआ है कंप्रेसर। प्रेशर आपके पास आ रहा होता है कंप्रेसर की इनलेट के ऊपर और प्रेशर भी आ रहा होता है आपके पास कंप्रेसर की आउटलेट। उसके बाद आपके पास कंडेंसर है, ये कंडेंसर है। कंडेंसर में क्या काम होता है, आपके रेफ्रिजरेंट को दोबारा कूल डाउन किया जाए, उसका टेम्परेचर जो कंप्रेशन की वजह से बढ़ा होता है उसको कम किया जाए। जब आप रेफ्रिजरेंट का टेम्परेचर कम करते हैं तो उसको आप फर्दर मूव करवाते हैं। फर्दर मूव करवाने के लिए हमारे पास इस ऑपरेटर्स के अंदर ये ब्यूटी है कि रिसीवर है। रिसीवर बेसिकली आपके पास स्टोरेज टैंक के तौर पर आप इसको यूज कर सकते हैं। इस रिसीवर के अंदर रेफ्रिजरेंट लोडेड है, तो ये रिसीवर अगर आपके पास कहीं पे रेफ्रिजरेंट अगर आप ड्राई कंडीशन के ऊपर भी इसको ऑपरेट करते हैं यानी कोई एक अगर वेल्व आपके पास बंद भी रह जाता है तो उस केस में जो कंपनसेशन है रेफ्रिजरेंट की वो यहाँ से होती है। इसके बाद आपके पास 3 वेल्व हैं इसके पीछे लगे हुए, सोलिनॉइड ऑपरेटेड वेल्व है, कंट्रोल वेल्व है जो ओपनिंग और क्लोजिंग आप स्टार्टर सिस्टम के थ्रू। ये आपके पास ग्लास इंडिकेटर है। ग्लास इंडिकेटर में आपको वेपर्स बनते हुए नजर आए, जो वेपर्स हमने अभी कंप्रेस किए थे, कंडेंस किए थे, कंडेंसेशन के बाद वेपर यहाँ पर। अब इन वेपर्स को आप आगे क्या करते हैं कि ये वेपर्स आप लेके जाते हैं एक्सपेंशन वेल्व पर। ये एक्सपेंशन वेल्व और यही रिस्पॉन्सिबल है बेसिकली उन वेपर्स को सडन कूलिंग क्रिएट करने में और उन वेपर्स को आप दोबारा इक्वल रेफ्रिजरेंट में कन्वर्ट करें। वेपर बनते कहाँ से हैं, वो इसका लास्ट पोर्शन जो है वेपरेटर का उसके अंदर ये लिक्विड में कन्वर्ट करता है और सडन कूलिंग कॉज करता है। आइसोथर्मिक प्रोसेस होता है, जो थ्रॉटलिंग का प्रोसेस होता है। इसके बाद आपका रेफ्रिजरेंट होता है वेपरेटर के अंदर जो एयर आ रही थी उसका टेम्परेचर ट्रांसफ़र होता है, हीट ट्रांसफ़र होती है और ये वेपरेट होने के बाद आपके पास दोबारा ये सर्किट चलता है। ये